दोस्तों नेशनल मीडिया के माध्यम से बहुत ही बड़ी खबर सामने आती जा रही है। आइए देखते हैं, मजा आएगा। आज पहली बार जीवन में हेलीकॉप्टर देखा है मैंने अपने जीवन में, तो देख सकते हैं ये आदरणीय। वाह क्या न्यूज है। आज पहली बार मैंने सोशल मीडिया पर हेलीकॉप्टर देखा है। मैं भी धन्य हो गया। ये तो लेटेस्ट न्यूज है। यही नहीं, अभी और सुनिए। बहुत ही ज्यादा लवली पिक आपको दे रहा हूँ मैं, ये हेलीकॉप्टर के साथ। इतनी लवली और स्वीट पिक, वाह ये वीडियो मैंने पहले कभी नहीं देखी। दोस्तों ये मीडिया वाले भी ना जाने कौन सा नशा फूक कर आ जाते हैं। कौन है ये लोग? वैसे सारी बातें एक तरफ, भाई की खुशी का ठिकाना नहीं है। अच्छा